हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक्निकल सपोर्ट में, जहां आपको तरह तरह की टेक्निक देखने को मिलती है। जैसा कि आप देख रहे होंगे, मेरे पास एक रियलमी का ईयरबड्स है। इसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है आप इसको देख रहे होंगे, ध्यान से देखिए। यहाँ पर थोड़ा सा कट लग गया है। इसकी वजह से होता क्या है, इसमें साउंड नहीं आ रही है। इसमें साउंड नहीं आ रही, ये प्रॉपर वर्क कर रहा है बट ये वर्क नहीं कर रहा है। तो अक्सर आपके साथ भी ऐसा होता होगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, एक एक चीज़ क्लियर हो जाएगा। मैं कैसे इसको सॉल्व करता हूँ, एक एक चीज़ मैं डीपली और बहुत ही क्लियर हिंदी में समझाने वाला हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस पोर्शन को खोल लेना है। देखिए ईजिली खुल जाएगा। अगर हाँ, एक चीज़ और, अगर आप खुलता नहीं है, थोड़ा सा पेट्रोल की मदद से, हल्का पेट्रोल यहाँ लगाने के बाद आप खोल सकते हो। फिलहाल तो मेरा ईजिली खुल गया। इसको मैं साइड में करता हूँ। ये एक बैटरी का पोर्शन आप देख रहे होंगे। इसको ईजिली आपको, ये चिपका रहता है, थोड़ा सा ग्लूगन लगा होता है पीछे, तो हल्के से धीरे से निकालें, सावधानी से, क्रैक ना हो जाए। ठीक है, ईजिली आप ऐसे करके आप निकाल सकते हो। निकालने के बाद फिर हमें क्या करना है, थोड़ा हल्का से, हाँ निकल गया ये। उसके बाद ये प्रॉब्लम देखिए, यहाँ से कहीं ना कहीं कोई एक वायर यहाँ पर हमारा मिस है। तो इसको कैसे सही करना है, उसके लिए इसको हमें वायर को चेक करना होगा। देख रहे होंगे, ये वायर हमारी ब्रेक लग रही है। आप ये ब्लैक वाली वायर देख रहे होंगे, ब्लैक वाली वायर हमारी मिस है। तो हमें क्या करना है, इसको कट करके यहाँ हमें पेस्ट करना है। ठीक है, तो मैं दिखाता हूँ कैसे करना है। ये देख रहे हैं, ये वायर मेरा ऑलमोस्ट ओके है। साइड करते हैं। ये वायर भी हमारा सही है। ठीक है, ये वाली वायर भी सही है, ये भी सही है। इसको साइड करते हैं। इन्हीं दोनों में से कोई वायर मेरी डिस्टर्ब होगी। ये देखिए, ये वायर आप देख रहे होंगे, ये वायर, हरी वाली वायर, ये ब्रेक है। प्रॉब्लम हमें यहाँ से दिख रही है। ये वायर हमारा ब्रेक हो गया है, देख रहे होंगे। ठीक है, इस वायर को हम सोल्ड करके आपको दिखाते हैं। बटन की मदद से अब इसको लगाने के बाद इसको थोड़ा सूखने के लिए छोड़ दें। हम टेप भी लगा सकते थे, लेकिन टेप लगाने के बाद होगा क्या, ये प्रॉपर फिट नहीं होगा। इसलिए मैंने फेवी बॉन्ड लगाया है, ताकि अच्छे से ये पकड़ बना ले। थोड़ा सूख जाए, उसके बाद इसको हम पैक करते हैं। अच्छे से इसको पैक कर लें, जैसे आपने खोला था सेम वैसे पैक कर लें इसको।
से हम पैक कर पाएंगे। सावधानी से करिएगा, हो जाएगा। यही पैक होगा। टेप लगाने के बाद पैक नहीं हो रहा है, तो हमने जो गम लगाया हुआ है, जो ग्लू लगाई हुई है, उससे ये काम कर जाएगा। जो फेवी बॉन्ड लगाया उससे तार स्पार्क नहीं करेगा। इसको अब आप पैक कर लें। फिर इसको हमें विट्रा की मदद या फेविक्विक की मदद से हल्का हल्का, बहुत ज़्यादा नहीं लगाइएगा, ठीक है। ये प्रॉपर हमारा रेडी हो चुका है। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ये प्रॉपर वर्क करेगा, आप देख सकते हो, आप बजा के यूज़ करना, ठीक है। आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच।